Good morning, students. Today I am going to discuss the most important topic. I'm not saying one of the most important topic of the grammar, and that is tense. Okay, dear students, before this I have made the videos for the subject verb agreement, right? And those who have not watched that video, before watching this tense video, I would request you to please watch subject verb and agreement video. I have made it in two parts, right? दो part में मैंने subject verb agreement का video बनाया है. वो tense के video देखने से जरूरी है पहले कि आप उस video को देख लो. अगर नहीं देखा है तो please देख लो. Okay, well, I will be starting with this very important, I mean most important topic of grammar, tense. Okay, the first question is, what is tense? Answer is, it is a form of verb. It is a form of verb. What does it do? Which expresses the time of action, right? So if you can see this definition, right, this is very simple definition and most applicable definition. Tense kya hai? So it is a form of verb. Verb ka ek form hai. Karta kya hai? Which expresses the time of action. Action ke time ko batata hai. Here time does not means that your clock time. No, it is not clock time. In tense, in language, time has been divided into three basic parts, and that is present, past, and future. That means tense expresses the whether the action has been taken in present or in past, or whether it has been taken in future. So it is a form of action which expresses the time of action. That action has been taken in present or past or future. Okay. Before proceeding further with the tense, right, I will focus on the form of verbs before proceeding further. You can note down this definition, and I'm first of all checking the forms of every finite verb. Verb ka matlab hai actions. Action verb. Finite verb jab bhi bolenge to matlab hoga action verb. Action verb matlab jisse kisi kaam ka karna ya hona chahiye. Jaise eat matlab khana, sleep matlab sona, play matlab khelna. Right, these are all finite verbs. जैसे कोई action दर्शाता है. तो every finite verb, हर finite verb का has five forms. उसके कितने forms होते हैं? Five forms होते हैं. With example, I will show it over here. Right, so we have those V1, we have V2, we have V3, we have V4. And then we have V5. I have elaborately explained about V5, V1 and V2 in my subject verb agreement class. Okay, so what is V1 technically? V1 is actually present form of verb. V1 verb ke present form ko kehte hain. V2 is actually past form of verb. Verb ka past form ko hum V2 kehte hain. In V3, continuous form of verb. Sorry. V3 is past participle. What is that? Past participle. And then V4. V4 is actually continuous form of verb. So again, I would like to say, V1 is the present form of verb. V2 is the past form of verb. And V3 is the past participle. V4 is continuous form of verb. Right?
एंड वी फाइव इज ऑल्सो प्रेजेंट एंड सिंगुलर. दैट मीन्स दिस इज वी फाइव इज प्रेजेंट फॉर्म ऑफ वर्ब बट इट इज सिंगुलर राइट विच इज इंडिकेटेड बाय वी फाइव. फाइव लुक्स लाइक एस राइट एज आई ऑलरेडी एक्सप्लेन इन माय प्रीवियस क्लास. पहले एक क्लास में मैं समझा चुका हूँ कि वी फाइव होता है फाइव आप देखोगे तो एस की तरह लगता है. ये इंडिकेट करता है एस से होता है सिंगुलर. ये सिंगुलर फॉर्म ऑफ वर्ब को इंडिकेट करता है. Examples. Take, let me take any finite verb like go, present form, went, past form, gone, past participle form, going, continuous form, and goes is present and singular form of verb. Let me take another example. Do is the present form, did past form, done past participle. Doing, continuous form of verb, and does is present and singular. यहाँ पे एक सिमिलरिटी देखोगे V1 और V5 दोनों present है लेकिन V5 क्या है present होने के साथ साथ ये singular form of verb है. ठीक है और कहाँ V5 लगेगा ये subject verb augmented class में मैं already explain कर चुका हूँ आपको. Okay. So these are the examples and before starting tense precisely. I would like you to please focus on that. Right? Okay. So how many types of tense are there? There are mainly three types of tense. As you know, first one is present, second one past, and third one future. And every type has four forms. तो verb के तीन tense के तीन type हैं. Present tense, past tense and future tense. And every type has four forms. तो हर type के कितने forms हैं भाई? Four forms हैं. Write it down. I will start with the present form of verb. तो present से शुरू करेंगे. Okay. Before starting the tense शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूँ बहुत जरूरी कि tense जो आप पढ़ते हो तो आप कब समझते हो कि completely आपको tense पर command हो गया. आप में से बहुत लोग ऐसा समझते हैं कि अगर किसी से पूछा कि simple present tense क्या है उसने मुझे बता दिया कि sir subject plus V1 and subject plus V5 और उसको tense आ गया. ऐसा नहीं है. मैं दोबारा बता दूँ अगर आपको स्ट्रक्चर याद है टेंस का और आप समझते हो कि आपको टेंस आ गया तो यह आपका गलती है. टेंस कब नहीं आया? टेंस कब आया आपको? व्हेन यू हैव कंप्लीट कमांड ओवर टेंस. वो मैं बताने जा रहा हूं. व्हेन जब आप किसी सेंटेंस को हिंदी या इंग्लिश में पढ़कर या सुनकर आप समझ जाते हो कि यह बात किस टेंस में लिखी हुई है तब समझ जाना कि आपको टेंस आता है. अगर ये कैपेबिलिटी आपको नहीं है तो समझो कि आपको टेंस नहीं आता है. मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि कब समझोगे कि आपको टेंस आता है? अगर किसी सेंटेंस को हिंदी या इंग्लिश दोनों में पढ़कर या सुनकर आप पता लगा लो कि वो बात किस टेंस में लिखी हुई है तो समझ जाना कि आपको टेंस आता है. अन्यथा टेंस, अदरवाइज यू डू नॉट नो टेंस. ओके, सो आई हैव क्रिएटेड अ वेरी स्पेशल सिस्टम ओवर हियर. To learn tense is IUS. IUS system मैंने create किया है tense को सीखने के लिए. ये IUS क्या है मैं आपको बताता हूं. I से होता है identification. मतलब सबसे पहले आप tense को देखकर identify करोगे ये कौन सा tense है. कैसे identify करोगे ये process में बताऊंगा. तो पहला पार्ट इसका था आइडेंटिफिकेशन, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट.
कि टेंस को सुनकर या पढ़कर आप पता लगा लो कि कौन सा टेंस है वो, तो वो हुआ आइडेंटिफिकेशन पार्ट। दूसरा पार्ट जो है यू, आप देख रहे हो यू से होता है यूसेस, उसका इस्तेमाल कहां पर है, मतलब ये टेंस हमने सीख लिया लेकिन इसको इस्तेमाल कहां पर करेंगे, वो हो गया यूसेस वाला पार्ट। और तीसरा जो लास्ट पार्ट आप देख रहे हो ये आता है स्ट्रक्चर के लिए। अब ये चीज है कि उसका स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर वही जैसे कि सिंपल प्रेजेंट टेंस का आपको पता है, सब्जेक्ट प्लस वी वन है, सब्जेक्ट प्लस वी फाइव है, राइट। तो ये तीन पार्ट अगर आपको आता है किसी टेंस का, आइडेंटिफिकेशन पहचान, फिर उसका इस्तेमाल, और तो तीसरे नंबर पर स्ट्रक्चर। मैं तीनों को एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। स्टार्टिंग विद द फर्स्ट पार्ट, द फर्स्ट टाइप ऑफ सेंटेंसेस वी हैव प्रेजेंट टेंस। इन हिंदी वी से वर्तमान काल, दैट मींस अभी का, व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ, राइट, दैट इज प्रेजेंट टेंस। व्हाट इज द आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रेजेंट टेंस, प्रेजेंट टेंस का आइडेंटिफिकेशन क्या है, ध्यान रखो एक बात मैं बोल रहा हूं, ध्यान से सुनना। हिंदी में टेंस को आइडेंटिफाई करते हैं लास्ट वर्ड से, हिंदी में टेंस को आइडेंटिफाई करते हैं लास्ट वर्ड से, यानी कि मैं यहां पे लिख देता हूं हिंदी का आइडेंटिफिकेशन एंड्स विद तो प्रेजेंट टेंस का, सॉरी पहला हिस्सा क्या है, सिंपल प्रेजेंट। तो सिंपल प्रेजेंट का पहला पार्ट क्या है, आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन हिंदी का भी होता है और इंग्लिश का भी होता है। तो हिंदी का आइडेंटिफिकेशन आप कैसे करोगे, मैं दोबारा बोल रहा हूं कि हिंदी में आप टेंस को आइडेंटिफाई करते हो लास्ट वर्ड से। तो मैंने यहां लिख दिया है हिंदी का आइडेंटिफिकेशन, हिंदी में ये एंड करेगा ता है, ती है या ते है, इससे ये एंड करेगा, ये हुआ हिंदी का आइडेंटिफिकेशन। अब इंग्लिश का आइडेंटिफिकेशन, हिंदी में आइडेंटिफाई करते हैं हम टेंस को लास्ट वर्ड से, इंग्लिश में आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, इंग्लिश में हम आइडेंटिफाई करेंगे वर्ब के फॉर्म से, जो अभी फॉर्म की मैंने बात की थी थोड़ी देर पहले। हिंदी में आइडेंटिफाई करेंगे लास्ट वर्ड से और इंग्लिश में आइडेंटिफाई करेंगे वर्ब के फॉर्म से। तो सिंपल प्रेजेंट का जो इंग्लिश का आइडेंटिफिकेशन है वो है वी फाइव या वी वन। इसमें वर्ब का फॉर्म क्या होगा, वी फाइव और वी वन, ये हुआ पहचान इंग्लिश का और ये आइडेंटिफिकेशन हुआ हिंदी का। नाउ व्हाट इज द लास्ट वन, स्ट्रक्चर। नाउ आई एम कमिंग टू द स्ट्रक्चर, व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ सिंपल प्रेजेंट टेंस, इट इज सब्जेक्ट प्लस वी वन और सब्जेक्ट प्लस वी फाइव। किस सब्जेक्ट के साथ वी फाइव लगेगा, यानी कि सिंगुलर फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगा, और किस सब्जेक्ट के साथ प्लूरल फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगा, इसका वीडियो मैं पहले सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट में बना चुका हूं, जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि ऐसा सब्जेक्ट जिसके साथ इज कंपैटिबल होगा, यानी कि इज लग सकता होगा, ऐसा सब्जेक्ट जिसके साथ इज लग सकता होगा उसके साथ हमेशा हम एस वाला वर्ब लगाएंगे, ये पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं। टाइम हो गया ज्यादा।